Good morning, student of class 7. I am your computer teacher Sonji sir. Hope you all are fine. Today I am going to start a new chapter, chapter number 9, Programming in QBASIC, Graphics and Sound. Okay, chapter number 9, Programming in QBASIC, Graphics and Sound. So let's start. Here you can see the syllabus of third term examination. I have already discussed about the syllabus of third term examination. Chapter number 6, Database and Management, DBMS and Introduction. Chapter number 7, More on HTML. Chapter number 8, Looping Statement in QBasic. Chapter number 9, Programming in QBasic, Graphics and Sound. Okay, so these 4 chapters which are included in the third term examination. So all of you have to read each and every chapter very carefully for third term examination. Now move on to the topic. Here you can see the content of this chapter. Chapter number 9, Programming in QBasic, Graphics and Sound. Various commands used to draw different shapes. Command to generate sound, play music using QBasic codes and simple sample projects. Okay, so in this video I will discuss about the various command using to draw different shapes. Okay, so first is screen. So this screen command is used to display graphics using key basic programming codes. Okay, जो screen command है वो क्या होता है, जो graphics key basic programming graphics display करने के लिए use होता है. Okay, graphics mode in addition to graphics display normal text as well. In the graphics mode the screen is divided into a number of dots. Okay, each dot is known as pixel. आप लोगों को पता होगा कि हम लोग जो कोई भी अगर हम लोग डिस्प्ले यूज करते हैं उसमें क्या होता है, पिक्सल काउंट होता है. ओके, पिक्सल काउंट होता है, पिक्चर एलिमेंट बोला जाता है, पिक्सल काउंट होता है. हर एक छोटा एक एक डॉट होता है, डॉट्स होता है. ओके, उसको हम लोग पिक्सल बोलते हैं. दिस पिक्सल आर अरेंज्ड इन सेवरल पैटर्न्स फ्रॉम द डिजायर्ड ग्राफिक इमेजेस. द जनरल सिंटेक्स ऑफ द स्क्रीन कमांड इज स्क्रीन, उसके बाद स्क्रीन मोड नंबर देना होगा आप लोगों को. ओके, वेयर द स्क्रीन मोड नंबर इज एन इंटीजर हैविंग वैल्यू 0 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके जो नंबर्स होता है वो आता है. ओके, यहाँ पे दिया हुआ है 0 1 2 7 8 9 10 11 12 13. हर एक जो मॉड्यूल मोड का नंबर दिया हुआ है यहाँ पे अलग अलग स्क्रीन रेजुलेशन होता है उसका. ओके, द मोड्स डिफर इन द रेजुलेशन एंड कलर्स. ओके, द मोड जो हम लोगों ने अभी बोला कि 0 1 2 3 वो जो मोड्स होता है वो अलग अलग रेजुलेशन होता है और अलग अलग कलर्स भी होता है. और रेजुलेशन क्या होता है, रेजुलेशन इज द नंबर ऑफ पिक्सल दैट स्क्रीन कैन डिस्प्ले पर यूनिट एरिया. ओके, जो जैसे कि आप लोग एक कोई भी स्क्रीन यूज़ कर रहे हैं, कोई भी टीवी हो गया, कोई भी टेलीविज़न होता है, कोई भी मोबाइल फ़ोन होता है, वो एक रेजुलेशन के ऊपर ही आता है. ओके, low resolution produce poor quality images while images with the high resolution produce very clear picture. resolution अच्छा होने से क्या होता है, जो picture quality होता है वो बहुत ही अच्छा रहता है. a 320 into 200 resolution screen 1 7 and 13 will mean that the screen is made up with 320 pixel dots horizontally and 200 pixel in vertically. जो आप लोगों ने यहाँ पे दिखा कि यहाँ पे डॉट्स आप लोगों को दिख रहा होगा. ओके, उसी को हम लोग 320 इंटू 200 पिक्सल में यहाँ पे बोला गया है. ओके, ए 604 into 200 resolution screen 2 and 8 will remain the screen is made up of 640 pixel dots horizontally and 200 pixel in vertically. और यहाँ पे आप लोग यहाँ पे एक टेबल दिख रहा होगा आप लोगों को. लिस्ट द वेरियस स्क्रीन मोड्स विद द डिस्प्ले रेजुलेशन वैल्यूज. आप लोग जब स्क्रीन 0 का यूज़ करेंगे तब जो डिस्प्ले आएगा एज इट इज़ द नेक्स्ट मोड इट डज नॉट डिस्प्ले एनी ग्राफिक्स. जब आप लोग स्क्रीन 0 का यूज़ करेंगे तो कोई भी ग्राफिक्स वहाँ पे शो नहीं करेगा. ओके, उसके बाद स्क्रीन 1 है. उसके बाद स्क्रीन 1 में क्या होता है कि 320 जो पिक्सल होता है वो अकाउंट होता है. उसके बाद स्क्रीन 2 में 640. उसके बाद 7 हो गया और 1 7 और 13 जो होता है वो सेम होता है. ओके, 1 7 और 13 सब 320 पिक्सल को ही डिस्प्ले कराता है. ओके, उसके बाद 640 जो होता है 28 को डिस्प्ले कराता है. ओके, सो ऐसे आप लोग को ये टेबल को लर्न कर लेना है. ओके, नेक्स्ट इज ड्रॉ. Draw is the simplest command in QBasic that allows drawing
ऑफ द स्ट्रेट लाइन इन ऑल डायरेक्शन। आप लोग जब भी कोई भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं इन ऑल डायरेक्शन, आप लोग कौन सा स्टेटमेंट यूज करेंगे, कमांड यूज करेंगे, ड्रॉ स्टेट कमांड यूज करेंगे। ओके, द ड्रॉ कमांड स्टार्ट ड्राइंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ द स्क्रीन। ओके, जब भी आप लोग ड्रॉ कमांड को स्टार्ट करेंगे, ड्रॉ कमांड यूज करेंगे, वो क्या होता है कि सेंटर ऑफ द स्क्रीन से स्टार्ट होता है। ओके, आफ्टर द फर्स्ट line is draw, the position at which the previous line ends is taking the starting position for the next line to be drawn। that means जब आप लोग एक लाइन आप लोगों ने ड्रॉ कर लिया है, ओके उसके बाद वो लाइन जहाँ पे ख़त्म हुआ है, जब आप लोग वहाँ से ही क्या करेगा कि ड्रॉ जो स्टेटमेंट होगा, जो कोड होगा, वो वहाँ से ही अपना स्टार्टिंग पोजीशन क्रिएट कर लेगा। ओके, द पॉइंट ऑफ पिक्सल इज नोन एज लास्ट प्रेफर्ड पॉइंट। ओके, LRP उसको बोला जाता है। ओके, द जनरल सिंटेक्स ऑफ द ड्रॉ कमांड इज ड्रॉ डायरेक्शन। डायरेक्शन भी आप लोगों को देना होता है। ओके, डायरेक्शन एंड नंबर ऑफ पिक्सल, वेयर द नंबर ऑफ पिक्सल स्पेसिफाई द लेंथ ऑफ द लाइन। जब आप लोग कोई भी पिक्सल अगर देंगे तो उसका जो लेंथ होगा वो कितना होगा वो स्पेसिफाई करेगा। ओके, सो द डायरेक्शन कंटेन्स द फॉलोइंग लेटर्स। यू से क्या होता है, डायरेक्शन यू, ड्रॉ यू, डायरेक्शन आप लोगों को देना है तो मूव आप, जो ऊपर जाएगा। ओके, डी से मूव डाउन, ई से मूव डायगोनली अप एंड राइट, उसके बाद एच से मूव डायगोनली अप एंड लेफ्ट, एल से क्या होता है कि मूव लेफ्ट, आर से मूव राइट, मूव डायगोनली डाउन एंड राइट, मूव डायगोनली डाउन एंड लेफ्ट। ओके, सो आप लोगों को ये सब जो यहाँ पे दिया हुआ है इसको आप लोगों को पहले क्या करना होगा, लर्न करना होगा। उसके बाद ही आप लोग क्या करेंगे, जो क्यूबेसिक में जो कोडिंग से जो ग्राफिक्स डिस्प्ले कराना है उसको आप लोग कर पाएंगे। अदरवाइज ये जो स्क्रीन हो गया, स्क्रीन कमांड हो गया, ड्रॉ कमांड हो गया, कौन सा चीज़ किस लिए यूज़ होता है, आप लोग अगर लर्न नहीं करेंगे तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। ओके, सो पहले तो आप लोगों को ये कंप्लीट करना है लर्न करके। उसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में क्या करूँगा कि प्रोग्राम के ज़रिए कौन सा चीज़ कैसे होता है वो मैं आप लोगों को समझाऊंगा। ओके, सो आप लोगों को अच्छी तरह से बुक फॉलो करना है, बुक को रीड करना है और इन सब चीज़ों को लर्न करना ही है। जैसे कि यहाँ पे जो टेबल दिया गया है इसको भी लर्न करना है, और यहाँ पे जो डायरेक्शन का जो प्रोसेस दिया गया है इसको भी लर्न करना है अच्छी तरह से। ओके, उसके बाद ही आप लोगों को प्रोग्राम समझ में आएगा। ओके, सो in my next video I will discuss the programs, okay, how to draw any type of graphics in QBASIC program। okay, so आप लोगों को अच्छी तरह से ये लर्न कर लेना है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में मैं प्रोग्राम डिस्कस करूँगा। ओके, सो टिल देन टेक केयर, गुड बाय एंड थैंक यू।